दोस्तों, इस पक्षी को दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षियों में से एक माना जाता है। तो चलिए जानते हैं। इस पक्षी का नाम कैसोवेरी बर्ड है। यह ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनिया में पाया जाता है। यह शुतुरमुर्ग और एमू के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा पक्षी है। इस कैसोवेरी बर्ड का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल है। और यह पक्षी उड़ नहीं सकता, सिर्फ तैर सकता है। और साथ ही यह 50 किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ता भी है। और इसके पंजों में चाकू के समान तेज होते हैं। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।